तो गाइस आज हम करने वाले हैं रिमोट कंट्रोल आरसी कार, जो कि बहुत ही अच्छी है। तो चलिए इसे रिमोट कंट्रोल कार को अनबॉक्स करते हैं और आपको बताते हैं। गाइस ये मैंने ली है फास्ट मॉडल हाई स्पीड वाली ये गाड़ी है। यहाँ पर है लाइट स्टॉप और 27 स्पीड है इसकी। ये इसका कुछ बॉक्स है 3D RC फास्ट मॉडर्न कार न्यू सीरीज रिमोट कंट्रोल। ये देखो गाइस, ये फीचर इंफॉर्मेशन है इसकी, ये इसकी पूरी दी हुई है, कैसे क्या बैटरीज लगती है। गाइस इसे हटाते हैं और इसे सीधा अनबॉक्स करते हैं। फिर आप पहले हमको एक रिमोट मिल जाएगा जो कि एक कार की शेप का है, ब्लैक कलर में, जो कि शानदार शेप के साथ है। ये इसका वायर है और ये पीछे इसके बैटरीज लगती है। तो चलिए इसे मैं साइड में रखते हैं। ये है मैन हमारी आरसी कार। तो चलिए इसको यहाँ से हटाते हैं इसके। चलिए गाइस एक एक करके हटा देते हैं। चलो ये भी हटा दिया। ये है गाइस फाइनली हमारी कार जो कि रिमोट कंट्रोल है। ये एक स्विच ऑन ऑफ का बटन है। ये इसका कुछ फ्रेम दिया हुआ है, ग्रीन एज ब्लैक कलर के अंदर कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लग रहा है। देखो गाइस बिल्कुल एकदम अच्छी। गाइस ये मार्केट के अंदर आसानी से आपको मिल जाएगी। ये देखो कुछ इस तरीके से है। चलो इसको ऑन करते हैं फिर आपको बताते हैं वीडियो में। गाइस मैंने इस कार के अंदर और इस रिमोट के अंदर बैटरीज डाल दी है। तो चलिए गाइस अब इसे ऑन करके हैं। तो गाइस बहुत अच्छी तरीके से ये चल रही है। ये देखो वायरलेस एकदम। देखो गाइस लाइटिंग देखो इसकी। गाइस चलिए इसे बाहर चलाते हैं आउट ऑफ डोर। रुको जरा सब्र करो। गाइस देखो अंधेरे के अंदर देखो भाई साहब इस गाड़ी का लुक एकदम लैम्बोर्गिनी। गाइस ये है ग्रीन कलर की लैम्बोर्गिनी रिमोट कंट्रोल आरसी कार। गाइस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि हमको एक मोटिवेट मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसी मज़ेदार वीडियो लाते रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय बाय।